गाइस, आई एम एन यूट्यूबर। कैसे आप सभी। आज मैं करने वाला हूँ लॉकी क्राफ्ट। आज मैं यहाँ पे बनाने जा रहा हूँ फ्रिज। मेरा नाम है आदित्य राज। आपका स्वागत है आदित्य गेमर्स में। देखिए गाइस, तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं फ्रिज। देखिए गाइस, पहले हम लोग को यहाँ पे चाहिए आयरन डोर, डिस्पेंसर एंड बटन और ब्लॉक ऑफ क्योटाज। हमें यहाँ पे पहले लगाना है डिस्पेंसर। अब हमें यहाँ पे चाहिए ब्लॉक ऑफ क्योटाज। अब यहाँ पे हमें चाहिए आयरन डोर। यहाँ पे हमें चाहिए बटन और यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं एप्पल। ये देखिए डाल दिया मैंने। ये देखिए, जब मैं इसे स्टार्ट करूँगा तो एप्पल बाहर निकल जाएगी। ये देखिए निकल गई। कैसा लगा गाइस? अच्छा लगा तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करिएगा। थैंक्स।